4 साल बाद आफ्टर 4 लॉन्ग इयर्स केजीएफ चैप्टर 2 के बाद हम सब ने रॉकिंग स्टार यश का वेट किया है। जब टॉक्सिक अ फेरी टेल फॉर ग्रोन अप्स अनाउंस हुई थी, इंटरनेट पर लिटरली चर्चा बन गई थी। गोवा का काटल बैकड्रॉप, 1940s से 1970s तक का एरा और एक फीमेल डायरेक्टर गीतू मोहनदास जो एक फ्रेश पर्सपेक्टिव लाने वाली थी। इट साउंड्स लाइक अ सिनेमैटिक मास्टरपीस ऑन पेपर। लेकिन अभी जो मेकर्स ने लेडीज एंड लेडीज का टीजर ड्रॉप किया है, आई हैव ओनली वन क्वेश्चन, क्यों? सबसे पहले लेट्स टॉक अबाउट द एब्सोल्यूट आयरनी ऑफ दिस टीजर। इसका नाम क्या रखा है मेकर्स ने? लेडीज एंड लेडीज। तो लॉजिकली इंसान क्या सोचेगा, इसमें नयनतारा, कियारा अडवाणी, हुमा कुरैशी, तारा सुतारिया और रुक्मिणी वसंत का हार्डकोर कैरेक्टर इंट्रोडक्शन होगा। और इनके लुक का इंट्रोडक्शन हुआ भी, पर कैसे? लिटरली ब्लिंक एंड मिस की तरह से। हर एक एक्टर को स्क्रीन पर मुश्किल से 5 या 10 सेकंड दिए गए हैं। टीजर के नाम में तो लेडीज है, पर टीजर में लेडीज सिर्फ और सिर्फ यश के लिए है। पूरा 1 मिनट और 41 सेकंड्स का ये टीजर एक प्रिटेंशियस फर्स्ट एजी वॉइस ओवर पर चल रहा है। एक लेडीज नाम का टीजर जहां 5 टॉप टियर एक्ट्रेसेस है। ही गेट्स द ओनली डायलॉग इन द एंटायर वीडियो। और यश का जो डायलॉग है इसमें, मैं सच बता रही हूँ, आई फिजिकली क्रिंज्ड। ये लाइन सुन के लगा कि जैसे 14 इयर्स के किसी बच्चे ने वॉटपैड पर अल्फा मेल गैंगस्टर का फैन फिक्शन लिख दिया हो। इंडियन सिनेमा में आजकल एक बहुत बुरी बीमारी फैल गई है। एनिमल के मैसिव बॉक्स ऑफिस सक्सेस के बाद हर किसी को यही लग रहा है कि हाइपर वायलेंस, टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी और वुमेन को ऑब्जेक्टिफाई करना ही ब्लॉकबस्टर मूवी का फॉर्मूला है। टॉक्सिक इज ट्राइंग सो हार्ड टू जंप ऑन दैट। टीजर में एक सीन है जहां यश के मल्टीपल वुमेन के साथ में इंटीमेट सीन्स हो रहे हैं और दूसरी तरफ वही वुमेन फाइटर से लड़ रहे हैं। और इस टीजर की शुरुआत किस लाइन से है? लव मेक्स मॉन्स्टर्स ऑफ वुमेन एंड येट वी आर फाइटिंग हियर फॉर द स्क्रैप्स ऑफ डिवोशन। ये कौन सा सिनेमा है? ये लिटरली शोइंग दैट ऑल दीज पावरफुल वुमेन आर ऑर्बिटिंग अराउंड जस्ट वन alpha male desperate for his attention. There's absolutely no soul, at least in this teaser. Only random chaotic weird scenes and bossy looks just to prove कि देखो हम कितने डार्क और एजी है। उन्होंने पहले काफी सेंसिबल और ग्राउंडेड काम किया है। जो बात मुझे सबसे ज्यादा सोचने पर मजबूर कर रही है वो है इस मूवी की डायरेक्टर गीतू मोहनदास। शी इज एन अक्लेम फिल्म मेकर। तो जब उनका नाम टॉक्सिक से जुड़ा था, आई जेन्युइनली थॉट हमें यश का एक नया इवॉल्व्ड वर्जन देखने को मिलेगा, समथिंग डिफरेंट देन हिज लेटेस्ट हिट्स। एक ऐसा गैंगस्टर जिसमें लेयर्स होंगे, साइकोलॉजी होगी। अकॉर्डिंग टू हिज ओन इंटरव्यू इन द कॉमिक ऑन, केजीएफ का रॉकी भाई मासी था, बट ही वाज मेथोडिकल। ही हैड अ क्लियर पर्पस। यहाँ पर जो राया का कैरेक्टर है वो सिर्फ एक लाउड और ट्राई हार्ड वानबी लग रहा है फिलहाल, तो एटलीस्ट टीजर में तो भी एटलीस्ट। और टीजर देख के ये डाउट हो रहा है कि सच में क्या ये गीतू मोहनदास का काम है, क्योंकि उनके पहले 2 प्रोजेक्ट्स हैड अ लॉट ऑफ सोल, पेन एंड अ सर्च ऑफ समथिंग। उनके एक प्रोजेक्ट में एक भाई की तलाश हो रही है और दूसरे प्रोजेक्ट में एक हस्बैंड की तलाश हो रही है। वेयरएज यहाँ पर देयर इज एक्सेसिव मेल गेज इन दिस टीजर। और आयरनी ये है कि ये एक फीमेल डायरेक्टर की मूवी है। फीमेल लीड्स का इतना ग्लेरिंग ऑब्जेक्टिफिकेशन हुआ है इस टीजर में। कैमरा एंगल्स, द फर्स्ट इंटिमेट सीन्स, डायलॉग्स दैट डिमीन वुमेन, और ये सब कुछ यश के अल्फा मेल पर्सोना को बूस्ट करने के लिए यूज किया गया है। द फीमेल कैरेक्टर्स आर लुकिंग लाइक ग्लोरिफाइड प्रॉप्स इन दिस टीजर बिकॉज ऑफ यश's phenomenal स्क्रीन प्रेजेंस एंड हिज वर्क इन केजीएफ। और हम सब उन्हें बड़े पर्दे पर डोमिनेट करते हुए देखना चाहते हैं। दैट्स व्हाई आई रियली वांट दिस मूवी टू वर्क। और हो भी सकता है कि मूवी का एक्चुअल प्लॉट बहुत स्ट्रांग हो और ये सिर्फ टीजर है जो एक मिसकैलकुलेटेड पीआर मूव है। मे बी द एक्चुअल ट्रेलर जो अगले महीने आने वाला है वो इस डैमेज को कंट्रोल कर ले। लेकिन अगर पूरी मूवी का टोन और ट्रीटमेंट यही रहा, फर्स्ट एजीनेस, क्रिंज डायलॉग्स एंड फीमेल कास्ट को मियर प्रॉप्स की तरह यूज करना, तो टॉक्सिक अपने नाम को थोड़ा ज्यादा ही लिटरली ले लेगी। ऑल्सो इसका रामायण पर क्या इफेक्ट होगा? बिकॉज देयर आर पीपल हु आर गोइंग टू वॉच रामायण जस्ट टू विटनेस हाउ यश प्लेज रावण। अब रामायण के रिलीज के पहले ही रावण दिख जाए तो प्रॉब्लम तो होगी ना।